हाय फ्रेंड्स, दोस्तों काफ़ी टाइम के बाद कबूतरों को नहीं बहुत ही अच्छा नुस्खा लेकर आया हूँ दोस्तों अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जैसे जैसे हमें पता चलता रहता है, जो हमें आजमाया हुआ नुस्खा होता है दोस्तों, जो मैं अपने कबूतरों पर टेस्ट कर लेता हूँ, जो अपने कबूतरों को फ़ायदा होता है दोस्तों, वही नुस्खा मैं अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो बना के डालता हूँ। और दोस्तों आज तो इतना अच्छा नुस्खा लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए कि दोस्तों बस 1 और 2 खुराक अपने कबूतरों को दी और दोस्तों आपका कबूतर बिल्कुल बढ़िया फर्स्ट क्लास हो जाएगा। दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है, मौसम बदलने वाला है, बारिश का मौसम, बारिश लगने वाली है। आज भी वैसे रात बारिश पड़ी थी। तो दोस्तों इस मौसम में कबूतरों को जुकाम खांसी हो जाती है। उसके साथ साथ दोस्तों कबूतरों के गलों में बहुत ही अच्छी वाली खड़खड़ होने लगती है। कबूतर खड़खड़ करने लगता है, दाना भी नहीं खा पाता है, नाक बंद हो जाती है, दोस्तों जुकाम हो जाता है कबूतरों को। तो दोस्तों उसके लिए बहुत ही अच्छा एक मेडिसिन लेकर आए हैं। दोस्तों कोई मेडिसिन का प्रचार नहीं है, बस जो अपने कबूतरों पे दोस्तों आजमाई और दोस्तों अपने कबूतरों को फ़ायदा हुआ तो मैं सोचता हूँ कि आगे को भी शेयर कर दूँ कि औरों को भी फ़ायदा हो। दोस्तों को अपने पास बात हो तो अपने पास नहीं रखनी चाहिए, अगर औरों को फ़ायदे की है तो आगे को पहुँचानी चाहिए बात। तो दोस्तों इतना अच्छा नुस्खा है कबूतरों को जुकाम का, खड़खड़ का, जो कबूतर खड़खड़ करने लगते हैं, दाना भी नहीं खा पाते हैं। मैं भी, अब मेरे पास एक कबूतर है, मैं भी टेस्ट कराऊंगा खड़खड़ जैसी खड़खड़ होती है। एक मेरा कबूतर मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये दोस्तों एक मेरा ये पिजन है दोस्तों, ये मेरे दोस्त ने मुझे गिफ्ट करे थे। तो दोस्तों ये बीमार हो गए, ये देखिए मुंह खोल के सांस ले रहा है दोस्तों, ये देखिए पूरा मुंह खोल रखा है इस कबूतर ने। इसकी साउंड सुनिए, ये दोस्तों कबूतर खड़खड़ कर रहा है बहुत ज्यादा, क्योंकि दोस्तों इसकी नाक बंद है, इसकी नाक बंद है और इसको जुकाम बहुत अच्छा वाला है। तो दोस्तों इस मौसम में जुकाम होना बहुत आम बात है, बहुत अच्छे कबूतरों को जुकाम हो जाता है। ये देखिए दोस्तों जब सांस ही मुंह खोल के ही ले रहा है कंटिन्यू। और दोस्तों आज तो ये जुकाम की वीडियो आ रही है, कबूतर के खड़खड़ की वीडियो आ रही है। कल दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो आएगी दोस्तों इन्हीं के कबूतरों का। आप पैरों में देखिए बहुत अच्छे मस्से भरे हुए हैं, बहुत ही ज्यादा। मैं आपको शो कराता हूँ, ये देखिए। तो कल को दोस्तों इनका इलाज बताया जाएगा, बहुत ही अच्छा और बहुत ही सस्ता नुस्खा है वो भी। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करे हम आपको बताते हैं। आपको दोस्तों सबसे पहले लेनी है मोनोसेफ 200 mg टेबलेट्स आती है, 200 mg की मोनोसेफ। और दोस्तों उसी के साथ हमें लेनी है बेटनासोल की टेबलेट। दोस्तों मोनोसेफ हो गई और बेटनासोल हो गई। और दोस्तों इसी के साथ साथ हमें एक टॉनिक भी लेना है, वो ब्रूटोन ले सकते हैं, चाहे जानवर वाला ब्रूटोन आता है। मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे पास ब्रूटोन रखा हुआ है इस वक्त। ये दोस्तों ब्रूटोन होता है। और दोस्तों मोनोसेफ 200 mg ये आपकी स्क्रीन पर शो हो रही है। मोनोसेफ 200 mg का दोस्तों एक टेबलेट के आपको 8 टुकड़े करने हैं, 8 पीस। अब आप सोचोगे 8 पीस कैसे होंगे। दोस्तों पहले एक टेबलेट के 4 टुकड़े कर लेने हैं और उसके बाद छुरी या किसी भी बारीक चीज़ की सहायता से आपको फिर एक पीस में से 2 टुकड़े करने हैं। तो एक टेबलेट के दोस्तों आपको करने हैं टोटल 8 टुकड़े। और बेटनासोल की टेबलेट के दोस्तों आपको करने हैं 2 टुकड़े, बीच में से 2 टुकड़े करने हैं। और दोस्तों मोनोसेफ का 8 पीस हो गए। और दोस्तों बेटनासोल का आपको 2 पीस करने हैं। और दोस्तों सुबह शाम हमें एक पीस देना है दोनों टेबलेट्स का, जिसका 8 पीस करें 1 पीस उसका, और दोस्तों जिसका हमने 2 पीस करे हैं 1 पीस उसका, दोनों के सुबह शाम 1 पीस देना है कबूतर को अपने। आप देखेंगे दोस्तों 4 घंटे में ही आपको फर्क दिख जाएगा। और दोस्तों रहा प्रोटोन या लीवर 52, दोस्तों वो साथ में हमें इसलिए देना है क्योंकि हमारा कबूतर काफी समय से बीमार चल रहा है, 2-3 दिन 4 दिन से बीमार भी है। तो दोस्तों उसके लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है। तो आपको लीवर 52 की या प्रोटोन की दोस्तों दवाई के बाद 4 बूंदें देनी है। 4 बूंद आपको ब्रूटोन की या लीवर 52 जो भी हो आपके पास, आपकी उसको 4 बूंदें देनी है। आप देखेंगे दोस्तों आपका कबूतर 2 से 3 दिन में बिल्कुल फर्स्ट क्लास बढ़िया हो जाएगा, उड़ने लगेगा, दाना खाने लगेगा। बहुत अच्छी दोस्तों मेडिसिन है दोस्तों, ये अपनी आजमाई हुई टेबलेट्स है। मैंने अभी इससे पहले एक मेरा कबूतर है, मैं दोस्तों ये मेरा कुछ टाइम पहले इस कबूतर को यही प्रॉब्लम हुई थी। देखिए आप इसका मुंह भी थोड़ा चेहरा गंदा सा हो रहा है। इस कबूतर को भी दोस्तों कुछ टाइम पहले यही प्रॉब्लम हुई थी, तो मैंने इसको भी यही टेबलेट दी थी।
और अभी मेरे न्यू कबूतर हैं दोस्तों, देखिए कंटिन्यू मुंह खोल के ही सांस ले रहा है अभी भी, क्योंकि मुंह खोल के सांस दोस्तों इसलिए लेते हैं, मैं आपको बताऊं, क्योंकि दोस्तों जुकाम में नाक बंद हो जाती है, तो कंटिन्यू मुंह खोल के सांस लेते हैं कबूतर, जिसकी वजह से इनके मुंह में खड़खड़ होने लगती है, गले में खड़खड़ होने लगती है, बलगम जम जाता है। तो मोनोसेफ टैबलेट्स दोस्तों बहुत कारगर है इस मामले में। एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है ये, इन्फेक्शन को ख़त्म कर देती है। और दोस्तों साथ ही साथ बेटनासोल की टैबलेट इसलिए देते हैं दोस्तों, वो खुश्की पैदा करती है, गले में खुश्की कर देती है, जो हमारा जुकाम बहरा होता है उसको खुशक कर देती है। दोस्तों दोनों टैबलेट्स एक साथ मिलकर बहुत अच्छा रिजल्ट देती हैं। और साथ में ब्रूटोन इसलिए देना है दोस्तों, क्योंकि हमारे कबूतर की भूख मर चुकी होती है, कबूतर दाना भी नहीं खा पाता है। दोस्तों एक बात और बता दूं आपको, ये दवाई देने से पहले आपके कबूतर के पेट में थोड़ी बहुत दाना होना चाहिए। ये नहीं है कि आप खाली पेट कबूतर को दाना दे दें। अगर कबूतर इस कंडीशन में दोस्तों कबूतर दाना भी नहीं खा पाता है, क्योंकि नाक बंद होती है, मुंह से सांस लेता हुआ होता है, तो दाना भी नहीं खा पाता है। तो आपको सबसे पहले हैंड फीडिंग करनी है, थोड़ा बहुत दाना कबूतर को अपने हाथ से खिलाना है। दाना खिलाने के बाद ही आपको अपने कबूतर को ये मेडिसिन देनी है, जिससे दवाई और अच्छा दवाई का रिजल्ट और अच्छा है। आज तो दोस्तों रही ये कबूतर के खड़खड़ की दवाई, दोस्तों कल नेक्स्ट वीडियो आएगी जिसमें हम इनके कबूतरों के मस्सों की इलाज बताएंगे दोस्तों। बहुत ही अच्छा कारगर नुस्खा है वो भी दोस्तों। ये देखिए मैंने अभी 2 दिन पहले इनके दवाई लगाई थी, सब मस्से सूख गए, ये आप देखिए। तो आपको कल उसके बारे में आपको बताएंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक करना ना भूलें, साथ साथ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।